بسم الله الرحمن الرحيم اللهم استغفرك واستغفرني وصلى الله على محمد وعلى الطيبين الطاهرين المعصومين ولعنة الدائم على أعدائهم أجمعين بطلان القولين الأولين وعلى هذا يظهر بطلان القول الثاني القائل المدعوك لا معنى له ہماری بات ساری تھی معنی حرفی کے بارے میں. پچھلے درس کا خلاصہ یہ تھا کہ حرف کے بارے میں بات جی کہ حرف کا معنی کیا ہے. مرحوم مظفر نے فرمایا تھا کہ حرف کے تین معنی علماء نے ذکر کیے ہیں اصولیوں. پہلا معنی اس کا یہ تھا کہ حرف کی وضع جو ہے وہ بالکل مباین ہے اسم کی وضع کی. جی مدرسا مترادف ہے, حرف کی وضع اسم کے وضع کے مترادف ہے. یعنی جو اس حرف کے ہمسنخ اسماء ہیں, جو اس حرف کے ہمسنخ اسماء ہیں, مثلا فی کا ہمسنخ اسم اظرفیت ہے. جی اظرفیت اسم ہے, فی حرف ہے. جی من کا ہمسنخ لفظ کیا ہے؟ الابتدا. الابتدا اسم اور من حرف ہے. حرف اس طرح علا کا ہم سنخ لفظ اسماء میں کیا ہے؟ استعلاء یا الاستعلاء. لام علا فرماتے ہیں جو الظرفیت کا مفہوم اور معنی ہے وہی فرماتے ہیں فی کا مفہوم اور معنی ہے. جی یعنی جس کے لیے فی کو واضح کیا گیا ہے, واضح نے الظرفیت کو اسی کے لیے واضح کیا ہے. بس جو الظرفیت معنی دیتا ہے وہی معنی فی دیتا ہے. جی بس اس کا مطلب یہ ہے کہ فی اور الظرفیت معنی کے لحاظ سے دونوں مترادف ہیں. جی پھر ان پر ایک سوال ہوا تھا کہ اگر فی اور الظرفیت جو ہیں یہ دونوں معنی میں ہم سنخ ہیں تو پھر استعمال کے وقت جو ہے وہ کیوں حرف جو ہے محتاج ہے غیر کا اور اس محتاج نہیں ہے غیر کا؟ اس کا انہوں نے جواب دیا تھا کیونکہ واضح نے استعمال کے وقت شرط لگائی ہے کہ جب حرف کو استعمال کیا جائے حالتاً و آلتاً لغیر ہی استعمال کیا جائے, یعنی معنی غیر مستقل کے لیے استعمال کیا جائے, لیکن جب اسم کو استعمال کیا جائے تو معنی مستقل. کیونکہ واضح نے استعمال واضح کے لیے نہیں, واضح دونوں کیے گئے. جی جس کے لیے فی کو واضح کیا گیا اسی کلمہ ظرفیہ کو واضح کیا گیا, جس کے لیے علا کو واضح کیا گیا اسی کلمہ الابتدا کو واضح کیا گیا. لہذا واضح کے لحاظ سے دونوں مترادف ہیں لیکن استعمال کے لحاظ سے آ کر دونوں میں فرق پیدا ہو سکتا ہے. یہ پہلا قول تھا. دوسرا قول یہ تھا کہ حرف کے لیے اصل میں کوئی معنی نہیں ہے, یہ بالکل علامات اعراب کی طرح ہے. جس طرح اعراب کی جو علامتیں ہیں رفع ضمہ ہے, فتح ہے, یہ کسرہ ہے, رفع دلالت کرتا ہے کہ یہ فاعل ہے, اس فعل پر یہ دلالت کرتا ہے مبتدا کے ابتدا کے مبتدا ہونے پر. جی جس طرح فرماتے ہیں اعراب دلالت کرتا ہے علامات پر اور کوئی معنی نہیں دیتا, اسی طرح فرماتے ہیں حروف ہیں دلالت کرتے ہیں کلمہ کی کیفیت میرا پر کوئی معنی نہیں دیتے ہیں. کلمہ من دلالت کرتا ہے مبتدا من آ پر, نجف سے ابتدا ہے. جی مبتدا من آ پر دلالت کرتا ہے, بس جس طرح وہ کلمے کی کیفیت اور حالت کو بیان کرتے ہیں اسی طرح حروف ہیں, ان کا کوئی معنی نہیں ہے. جی کسی معنی کے لیے بات نہیں کی. تیسرا قول جو خود مرحوم مظفر نے اختیار کیا تھا وہ یہ تھا کہ نام حرف اور اسم معنی رکھتے ہیں اور معنی متباین رکھتے ہیں وضع کے اعتبار سے نہ استعمال کے اعتبار سے. یعنی حرف کو وضع کے لیے معنی غیر مستقل کے لیے اور اسم کو وضع کے معنی مستقل کے لیے. اس کے لیے انہوں نے فرمایا تھا کہ ہم پہلے اس کی وضاحت کریں گے. وضاحت میں عرض کیا تھا کہ معنی جو خارج میں موجود ہیں ان کی دو قسمیں, موجود فی نفس ہی ہیں اور موجود فی غیر ہی ہیں. لا فی نفس ہی جس کو ہم دیکھا. جی موجود فی نفس کی پھر دو قسمیں تھیں, موجود فی نفس ہی لے نفس ہی, موجود فی نفس ہی لے غیر ہی. اس کا معنی کیا تھا؟ معنی موجود فی نفس کا معنی یہ ہے کہ وہ مفاہیم جو استقلال رکھتے ہیں اور غیر کے محتاج نہیں ہے اپنے معنی میں اپنے مفہوم میں. جی قابل تصور ہے بغیر کسی دوسرے کے قابل تصور ہے. مفہوم قیام قابل تصور ہے, کسی غیر کا محتاج نہیں. مفہوم ذات
लेकिन ज़ैद और क़याम में एक छोटा सा फ़र्क, वो फ़र्क ये था कि जब खारिज में ये मौजूद होते हैं तो ज़ैद मौजूद फ़ी नफ़्से ही, ले नफ़्से ही है, लेकिन क़याम मौजूद फ़ी नफ़्से ही ले गैर ही है। क़याम का तहक़ुक़ खारिज में मोहताज है गैर का। ज़ैद क़याम या ज़ैद कायम होगा या अमर कायम होगा या बाकर कायम होगा या आखिर, क़याम तहक़ुक़ खारिजी में मोहताज है गैर का, लेकिन अपने माना में मोहताज नहीं, तसव्वुर में काबिल तसव्वुर है, किसी गैर का मोहताज नहीं। लेकिन वो जो मौजूद लाफी नफ से ही है, वो मौजूदात है गैर मुस्तकिल्ला, जिस तरह निस्ब है। अब निस्बत इसका वजूद गैर है मुस्तकिल, या रवाबित जो रब्त देते हैं बैन अल इस्मैन या बैन इस्म व फेल, कताब तो अल कलम, अब कताब तो या आना कातबा अल कलम का उसमें कोई रब्ता नहीं जी, जब तक किताब तो बिल कलम नहीं कहा जाएगा। बस ये हकीकत में हरूफ वजूदात गैर मुस्तकिल हैं, वजूदात रवाबती हैं, दूसरे कलमात को आपस में रब देते हैं। अब अगर इन रवाबित और निसब को भी हमने वजूदात इस्तकलाल ये फर्ज कर लिया तो कल अर्ज किया था तसलसल तो, और ये तसलसल बातिल है, तसलसल दुरुस्त नहीं है। अब ये तसलसल कैसे लाजम आएगा, तवज्जो करें इस बात पर। अगर हमने कहा कि ज़ैदुन फ़ी दार, ज़ैद वजूद मुस्तकिल, फी वजूद मुस्तकिल है, दार वजूद मुस्तकिल है, आपस में इनका कोई राबिता, हमने क्योंकि फ़र्ज ये की है कि फी भी वजूद राबित पर दलालत, राबत नहीं देता है बैन अल इस्म, अगर राबत नहीं देता है वजूद मुस्तकिल मुस्तकिल, अब अगर ये वजूद मुस्तकिल है तो इसका माना ये है कि इन तीनों को, जो तीनों वजूदात मुस्तकिल हैं ज़ैद फी अदार, इनको मिलाने के लिए और वजूदात राबित की जरूरत जी जरूर। अब अगर और वजूदात राबित की जरूरत है तो फिर हम नकल कलाम करेंगे उन वजूदात रवाबित की तरफ के, जो वजूदात राबिती हैं अगर वो वजूद मुस्तकिल है या गैर मुस्तकिल है, जब फर्ज किया है कि वो वजूदात मुस्तकिल हैं, फिर उनको राबता देने के लिए इनके साथ या आपस में और वजूदात राबित की जरूरत होगी। ये तो फर्ज लाजिम आएगा और ये तो सलसल बातें बातें। दूसरी बात फरमाते हैं कि हकीकत में ये जो निस्बत वगैरह है ये मुतकव्वमतुन बिलगैर है, एक ज़ैद है एक क़याम है। ज़ैद का मफहूम काबिल तसव्वुर है, किसी की वो ज़रूरत नहीं है कि साथ कोई मुत्तसिल हो तो ज़ैद को समझा जाएगा मफहूम ज़ैद को, इस तरह क़याम मफहूम मुस्तकिल है। लेकिन जब हम कहते हैं ना कि क़याम की निस्बत ज़ैद की तरफ, तो लामला यहाँ पर एक चीज़ है जो इजाफी होनी चाहिए, जो इस पर दलालत करे कि क़याम मंसूब हुआ है किसकी तरफ, ज़ैद की तरफ। वो कब है, जब इस जुमले को हम जुमला इस्मिया बनाएंगे और ये जुमले की हायत दलालत करेगी किस पर, इस क़याम की निस्बत जो ज़ैद की तरफ है इस पर। बस इस निस्बत पर दलालत कौन कर रहा है, वो आयत मुस्तकिल। बस यहाँ से फरमाते हैं मालूम हो जाएगा कि कभी कभी इस राबित और निसब पर दलालत करता है खुद हर्फ जी, हर्फ को वाज़ ने वाज़ किया है, और कभी फरमाते हैं हर्फ दलालत नहीं करता है इस वजूद राबित पर या वजूद निसब पर, बल्कि वो दलालत करने वाली हायत है, हायत जुमला, जुमला की हायत तरकीबिया वो दलालत करती है इस पर जी। बस फरमाते हैं कि यहाँ से रोशन हो जाएगा कि बाद उकात जो है वो ताबीर की है इन मानिए गैर मुस्तकिल्ला के बारे में कि इनके मुकाबले में कुछ अल्फाज खासा को वाज़ ने वाज़ किया है, और बाद उकात फरमाते हैं अल्फाज खासा को वाज़ ने किया वो हयात हैं जो दलालत करती हैं इन पर। नतीजा क्या है, पस नतीजा फरमाते हैं कि हो गया पर कि पस असमा जो दलालत करते हैं मानी पर वो मानी मुस्तकिल्ला हैं, वो काबिल तसव्वुर हैं, किसी गैर का मोहताज नहीं है तसव्वुर में। लेकिन फरमाते हैं कि जो हकीकत में मानी गैर मुस्तकिल हैं वो काबिल तसव्वुर हैं, मानी गैर मुस्तकिल काबिल तसव्वुर नहीं है, मानी मुस्तकिल काबिल तसव्वुर गैर का मोहताज बुतलान अल कौलैन अल अव्वलैन। ये खुलासा दर्स था पिछला, आज जो जिक्र कर रहे हैं वो ये है कि ये दो कौल मरहूम फरमाते हैं बातिल हैं। दो कौल कौन से थे, पहला कौल ये था कि इस्म का माना और हर्फ का माना माना मुतरादिफ है जी, जो माना फी का है वही अज़रफियत का माना है, जो मिन का है वही अल इब्तिदा का माना है, जो अला का है वही अल इस्तिला का माना जी। और दूसरा कौल ये था कि असलन हुरूफ के लिए को माना नहीं है, दोनों कौलों को बातिल कर रहे हैं।
पहले कौल को जो रद्द कर रहे हैं वो ये, इस बात पर तवज्जो करें, फरमाते हैं कि अगर दोनों का माना मुत्तहिद है, दोनों माना मुतरादिफ रखते हैं, इस्म और अर्फ, वही जो इस्म का माना है वही अर्फ का माना है, और वादे ने वज़ करते वक्त उसको भी उसी माना के लिए वज़ किया है, फी को जिसके लिए कलमाए अज़रफियत को वज़ किया है, तो फिर फरमाते हैं कि इस्तेमाल के वक्त हम अज़रफियत की जगह पर फी को इस्तेमाल करें और फी की जगह पर अज़रफियत को इस्तेमाल करें। मसलन दैदुन फी दारे, दैदुन अज़रफियत दार जी कहना चाहिए हमें, कहना चाहिए आला जो फरमाते हैं कोई भी इसका कायल नहीं है। ये इस्तेमाल क्यों जायज नहीं है? इन कुल अगर वहां से में जवाब आए कि बाबा ये इस्तेमाल जो जायज नहीं है वो इस वजह से जायज नहीं है क्योंकि वादे ने वाद करते वक्त शर्त लगाई थी जी। क्या शर्त लगाई थी? कि इसको इस्म को इस्तेमाल की जाए माने गैर माने मुस्तकिल के लिए, और हर्फ को इस्तेमाल किए माने गैर मुस्तकिल, उस वादे की शर्त की वजह से ये इस्तेमाल दुरुस्त नहीं। फरमाते देखें वादे को इमाम नबी तो नहीं है कि जिनकी मुखालफत जो है वो मुझे इसियान हो। अव्वल तो फरमाते हैं वादे अगर कोई शर्त लगाता भी है तो ऐसी शर्त की इतबा वाजिब नहीं, और अगर वादे ऐसा हो जिसकी इतबा वाजिब हो और अगर हम शर्त की मुखालफत करें तो ला मतलब फकत मुझे इसियान होनी चाहिए, भाई गुनहगार हो जाए बंदा जी। लेकिन कलाम तो बातिल नहीं, कलाम तो सही होनी चाहिए। अगर वादे वक्त वक्त को शरायत लगाता है कि इसको इसके लिए वज़ किया जाए, उसको उसको इसके लिए इस्तेमाल किया जाए और इसको इसके लिए इस्तेमाल किया जाए, वाद मैंने किया दोनों को एक मानक के लिए जी, लेकिन इस्तेमाल में आकर वो शर्त लगा देता है, अब अगर वो शर्त लगाता है अव्वलन तो उसकी मुखालफत मुझे इसियान भी नहीं है क्योंकि वो इमाम नबी नहीं है, और अगर फर्जन ऐसा हो जिसकी इताअत वाजिब है और वो शर्त लगाता है तो फिर भी फरमाता है बंदा गुनहगार होना चाहिए। लाम अला कलाम में खलल वाक़े नहीं होना, हालांकि हम देखते हैं कलाम गलत है, ये कलाम का गलत होना इसका माना ये है कि उसको किसी और के लिए वास किया गया था, जिसको किसी और के लिए वास किया था ये तब लादम आता है। थोड़ी सी इसी कौल की थोड़ी सी वजाहत करते हैं कि देखें हकीकत में मौजूदात ऐसे हैं, कुछ मौजूदात मुस्तकिल हैं वजूद में और कुछ मौजूदात गैर मुस्तकिल हैं, जो मौजूदात मुस्तकिल के दरमियान राबते का काम देते हैं, और वो जो मौजूदात मुस्तकिल हैं वो काबिल तसव्वुर हैं, और वो जो मौजूदात गैर मुस्तकिल हैं वो काबिल तसव्वुर नहीं है। क्यों? हकीकत में उनका वजूद है ही और उनका मफहूम है ही दूसरों के साथ जी। मसलन ज़ैद मौजूदात मुस्तकिल में से है, क़याम मौजूदात मुस्तकिल में से है, माना और मफहूम काबिल तसव्वुर, लेकिन निस्बतुल क़याम इला ज़ैद कब होगी? जब ज़ैद होगा उसका क्याम होगा जी, फिर आप क्याम को मंसूख करेंगे किसकी तरफ? ज़ैद। ये निस्बत काबिल तसव्वुर नहीं है। क्यों? जब ज़ैद और क्याम मुनअदम हो जाए तो ये निस्बत ही मुनअदम हो जाएगी, ये निस्बत बातिल हो जाएगी जी। जब ज़ैद ही नहीं होगा क्याम ही नहीं होगा निस्बत, निस्बत कहाँ से आएगी? बस ये निस्बत अपने तहक्कुक में तसव्वुर में मफहूम में काबिल तसव्वुर होने में मोहताज है एक ज़ैद की और एक क्याम क्याम की। इसी तरह फरमाते हैं तो जो करें आना किताब तो बिल्कुल नहीं, यहाँ पर कुछ वजूदात मुस्तकिल हैं कुछ वजूदात गैर मुस्तकिल हैं जो राबते का काम दे रहे हैं, वो कौन है? किताब तो बिल्कुल नहीं, किताब तो की हायत फालतों की, ये दलालत कर रही है कि इस पर फेल और फाइल होने पर। वैदा करो आना का तबा, तो यहां पर क्योंकि वो हायत खत्म हो गई है किताब तो वाली, हालांकि किताब तो में तो थी जी, उस तो की जगह माना ले आए और किताब तो की जगह काताबा ले आए, आपको राबित है इसमें आना काताबा काताबा को रब्त ही नहीं आना और काताबा का आपस में जी, इस आना को काताबा के साथ रब्त देने के लिए एक आयत लेकर आनी पड़ेगी और वो किताब तो की आयत है, ये आयत दलालत करती है कि यहां पर इस फेल की नस्बत है किसकी तरफ? फाइल की तरफ, और ये फेल है उस फाइल का। अगर ये किताब तो में हम उसी किताब तो की जगह आना ले आए जी और किताब तो की जगह कताब ले आए तो यहाँ पर फरमाते हैं कि ये दलालत नहीं करते हैं कि ये फाइल का फेल है, ये कताबा ये लिखना ये फाइल का फेल है, ये तब दलालत करेगा जब इस जुमले की इस आयत की शक्ल में लेकर आएंगे किताब तो की शक्ल में। और अगर हम कहें आना
कातबा अल कलम, अल कलम का भी कोई रब्ता नहीं इसके साथ, बस ये वजूदात मुस्तकिल है। इनको रब्त देने के लिए पहले में आयत की जरूरत है और दूसरे में बाब की जरूरत है। किताब तो बेल कलम, कलम। अब ये किताबत हकीकत में कलम के साथ जुड़ी है जाकर कि मैंने लिखा किसके साथ, कलम, कलम के साथ। बस ये वजूदात राबित, ये रब्त का काम देते हैं, मुस्तकिल जो वजूदात हैं उनको आपस में मिलाते हैं। वह अल्लाह फरमाते हैं कि अगर ये वजूदात राबित भी मुस्तकिल हों तो फिर वही इश्काल तसलसल वाला लाजमेगा, और तसलसल वाला इश्काल यकीनन बातिल है। लिहाजा रवाबित जो है वो गैर मुस्तकिल, गैर मुस्तकिल है, माना गैर मुस्तकिल है, और वादिल वध किए कुमारी गैर मुस्तकिल। इसी की तरह फरमाते इशारा किया है हज़रत अमीर अलैहिस्सलाम ने भी इस जुमला के साथ, अल इस्म मा अम्बा अनिल मुसम्मा, इस्म वो है जो खबर देता है किसके बारे में, मुसम्मा क्या मतलब, यानी वो मुसम्मा के बारे में पता बताते हैं, वो मुसम्मा पर दलाल करता है, इस्म मुसम्मा पर दलाल करता है, यानी इस्म उस वजूद खारजी पर दलाल करता है, यानी उस तक हमें रास्ता बताता है, हमें बताता है, हमें पता बताता है उसका, हमें इस्म से मुसम्मा का पता चलता है। इसका मतलब यह है कि ये इस्म हकीकत में वास किया गया किसके लिए, माना है मुस्तकिल के लिए, गैर का मोहताज नहीं। फेल मा अम्बा अन हरकत मुसम्मा, फेल क्या करता है, फेल उस मुसम्मा की हरकत, फेल हदस पर दलाल करता है कि ये इस मुसम्मा ने फेल को अंजाम दिए, फेल ये बताता है जी, ठीक है। नहीं हर्फ क्या है, हर्फ फरमाते हैं माऊ जदा माना फिर गैर, जिसका माना किसी गैर में पाए गए, जिसका माना किसी गैर में, यानी उसका कोई अपना माना नहीं है, माना है लेकिन माना काबिल तसव्वुर नहीं है, नहीं है जब तक वो गैर साथ ले जाएगा। बस ये खुद हजरत का इशारा है इस बात की तरफ कि इस्म जो है उसकी वद माना है मुस्तकिल के लिए, और हर्फ उसकी वद माना गैर है मुस्तकिल के लिए, और फेल की भी मुस्तकिल, फेल भी माना मुस्तकिल पर दर्ज करता है। अब आ जाए असले बास की तरफ। अच्छा ये बास हमने छेड़ी कहाँ से थी, तो ये हर्फ के तीन माना है, ठीक है, नहीं तीन कौल है हर्फ के माने के बारे में, दो कौल ये है, तीसरा कौल ये है मरहूम मुज़फ़्फ़र ने, ये कौल इसलिए कहाँ से हुई थी बास, ये बास हमारी इससे हुई थी कि हमारी बास की वज़ की चार किस्में, तीसरी वज़ की किस्म ये थी कि वज़ आम वदूला खास, उसकी हमने मिसाल दी थी हरूफ की कि वज़ आम और वदूला खास मिसाल है क्या, हरूफ जी, उससे हमने ये बात शुरू की थी कि पहले माने हर्फ के बारे में हम तहकीक करते हैं, फिर हम बात करेंगे आया ये मिसाल वज़ आम वदूला खास की दुरुस्त है, ये दुरुस्त नहीं, नहीं है। थोड़ा सा अगर पीछे जाए तो हमने ये बात की थी कि तीसरा जो है तीसरी किस्म वद आम वदूल खास, इसके बारे में इख्तिलाफ इम्कान के बारे में नहीं है जी, सब कहते हैं ये मुमकिन है, बास वकू के बारे में है, क्या ये वाक्य भी है, ये वाक्य नहीं है। जिन्होंने कहा ये वाक्य है उन्होंने मिसाल दी थी हरूफ की कि इसकी मिसाल वद आम वदूल खास, हरूफ में वद आम है और मौदूला खास, अस्मा इशारा में वद आम है मौदूला खास, खास है, उसकी ये मिसाल दी थी। हमने कहा था कि पहले हम माने हरफी की तहकीक करते हैं, उसके बाद हम साबित करेंगे कि ये आया मिसाल उसकी बनती है या मिसाल नहीं बनती, नहीं बनती। अब फरमाते हैं जब ये वादे हो गए कि हमने साबित कर दिया है कि हकीकत में निसब और रवाबित जो हैं उनका वजूद गैर मुस्तकिल है, और हर्फ का माना भी गैर, गैर मान गैर मुस्तकिल है, और फरमाते हैं नस्बत मुतकव्विम बिल गैर है, मुतकव्विम बितरफैन है, मौजू होगा मामूल होगा, फिर मामूल को हम नस्बत देंगे किसकी तरफ, मौजू की तरफ, बस ये नस्बत खुद मोहताज है मौजू और मामूल, मामूल अगर मौजू ना हो मामूल ना हो, अगर दोनों फरमाते हैं मुनादे हो जाए नस्बत भी मुनादे। अब जब नस्बत माने हर्फी है, नस्बत माने गैर मुस्तकिल है, क्योंकि हमने कहा है हर वो चीज जो माने गैर मुस्तकिल रखती है वो माने हर्फी है, समझे जी, जो हर वो चीज जो माने गैर मुस्तकिल रखती है वो माने हर्फी की तरह, जिस तरह हर्फ माने गैर मुस्तकिल रखता है, हर वो चीज जो माने गैर मुस्तकिल रखती है वो उसके मुशाबे हो जाएगी जी, बस हर वो चीज जो माने गैर मुस्तकिल रखती है उसमें बाद आम मौजूदा खास से। अब ये कैसे, इसको थोड़ा तवज्जो करनी है, और वो इस तरह है कि हर नस्बत हर फर्द, हर नस्बत का फर्द, हर नस्बत का फर्द दूसरे के साथ तबायुन रखता है। क्या मतलब, जब हम कहते हैं जैदुल कायम, यहां पर नस्बत कौन सी है,
क्याम की नस्बत किसकी तरफ? एक हम कहते हैं जैदुन आलिम, यहाँ पर किसकी नस्बत है? इल्म की नस्बत है। अब वो क्याम की नस्बत है जो जैद की तरफ है, और ये जो इल्म की नस्बत है आपस में एक है, वो और है और ये और है। अब सवाल ये है, फरमाते हैं कि यहाँ पर कि जब नस्बत अपनी ज़ात में एक दूसरे का गैर है, लामा लामूमे जुजी हो जाएंगे ना मफहूमे, क्योंकि क्याम की नस्बत ज़ैद की तरफ मफहूमन जुजी हो, बात समझ रहे मेरी जी। जब क्याम की नस्बत देंगे ज़ैद की तरफ तो ये किस पर सिद्ध करती है, दस पर या फकत एक पर? वही ज़ैद की क्याम पर सिद्ध करती है, एक पर दलालत, एक पर। तो जो चीज दलालत करे फकत एक पर उसको मफहूम जुज़ी कहते हैं, जो कसीन पर सिद्ध ना करे, ना करे। इसी तरह इल्म की नस्बत ज़ैद की तरफ ये दलालत करती है किस पर? ज़ैद के इल्म पर, ज़ैद आलिम है। ये भी जुज़ी है, ये मफहूम जुज़ी है। जब फरमाते हैं ये मफाहीम जुज़ी हैं, और उधर निस्ब खुद निस्ब निस्बतें मासूर है गैर मासूर है, भाई निस्बतें गैर मासूर है, निस्बतें गैर मासूर, गैर मासूर है। मैं एक और इसका पूछा, मैं कहता हूं सिर तो मिन अल बसरा तिल अल कूफा, मैंने शहर की बसरा से, ये इब्तदाए शहर कहां से है? बसरा से। कभी इब्तदाए शहर कहां से है? मक्का से। कभी इब्तदाए शहर कहां से है? मदीना से। कभी इब्तदाए शहर कहां से है? ईरान से। कभी इब्तदाए शहर कहां से है? पाकिस्तान से। चलते जाए चलते जाए, ये निसब गैर गैर मासूर मासूर। अब वादे ने जब वस करते वक्त वस किया तो जो करें, जो चीज गैर मासूर होती है वो काबिल तसव्वुर नहीं होती है, उसका तसव्वुर मुमकिन ही नहीं है। अब वादे ने क्या किया, वादे ने वस करते वक्त फरमाते हैं एक हकीकत में माने इस्मी का तसव्वुर किया है, एक उनवान ऐसा उनवान जो उनवान आम हो जो शामिल निसब गैर मासूर सबको, जो हिकायत करे उनसे, हाँ जी जो हिकायत करे, मसलन अनिस्बतुल इब्तदाइया, जी अनिस्बतुल इब्तदाइया, इब्तदाई। वादे ने मकाम वद में आकर एक उनवान इस्मी का तसव्वुर किया जो शामिल हो जाए इन तमाम को, जी ठीक है ना, जो शामिल हो जाए तमाम इन तमाम को, अनिस्बतुल इब्तदाइया। अब जब नस्बत इब्तदाइया कहा है तो ये हकीकत में हर वो जो जहां से इब्तदा हो रही है उसको शामिल हो जाएगा जी। अनस्बत इब्तदाई बस अगर मक्का से इब्तदा की है तो नस्बत इब्तदाई कहां से है? मक्का से शामिल है। अनस्बत इब्तदाइया सिद्ध करती है उसका, अगर ईरान से है तो सिद्ध करती है उस पर, ठीक है ना। फिर फरमाते हैं वाद किया है इन अफराद गैर मासूरा के लिए, अफराद के लिए। तो जब हमने कहा था तो वादे जब मकाम है तो सब पर विवाद करे मफहूम कुल्ली का, और मकाम वाद में आकर उसके अफराद के लिए वाद करे, इसी को हमने वाद आम और मौजूला खास खास, वाद आम और मौजूला खास खास, मकाम है तस्वर में वाद करे एक मफहूम आम और कुल्ली का जी, और वाद करे उस कुल्ली के अफराद अफराद के लिए खास खास, ना उस कुल्ली के लिए। कुल्ली के लिए अगर बात करें बात आम मौजूला आम हो जाएगी जी, और अगर कुल्ली के अफराद के लिए बात करें बात आम मौजूला खास खास हो जाएगा, ठीक है नहीं। फरमाते हैं हरूफ में इसी तरह कि हरूफ में वादे ने हकीकत में तसव्वुर किया है एक मफहूम कुल्ली का, एक उनवान कुल्ली का, फिर उसके अफराद के लिए आकर वस के नस्बत अल इब्तदाइया का तसव्वुर किया, अल नस्बत अल इब्तदाइया जी। अब अगर आपको थोड़ा सा याद हो मंतिक में छोटी सी बात, हमले अपनी दाती हमले चाहे सुनाए, हमले अपनी दाती क्या था जो मफहूम में और मिसदाक में भी मुद्दे, ठीक है ना, कि जमाली थोड़ा सा फर्क हो जी। अल इंसान ऐवान नाते थे, मफहूम भी एक है मिसदाक में आकर था, मिसदाक भी एक है, वही ऐवान है नाते का वही इंसान है, लेकिन फर्क क्या है? इजमालन फर्क है, इजमाल इंसान मुजमल है, वहाँ नाते तो उसकी
मफहूमन भी मुत्तहिद है, मिसदाकन भी मुत्तहिद है, लेकिन हमने शह सुनाई, हमने कैसे कहा था, हमने शह सुनाई, हमने उसे कहा था जो मफहूमन मुत्तहिद हो, मिसदाक ना मतलब मफहूमन मुख्तलिफ हो, मिसदाकन मुत्तहिद। मसलन गायद अल-क़ायद, गायद का मफहूम और है, क़याम का मफहूम और है, लेकिन मिसदाक में वही गायद है, वही अब यहां पर गया अल हमलो अनिस्बत अल इब्तिदाइया, जो हमने ये कहा है अनिस्बत अल इब्तिदाइया, ये फरमाते हैं बिल हमले शै सनाई, ये बिल हमले शै सनाई जो है ये दलालत करती है किस बात पर कि हकीकत में इसने वादे ने वद करते वक्त कुनवाने आम का अनिस्बत अल इब्तिदाइया का तसव्वुर किया है, ये नस्बत इब्तिदाइया जो है उसको वज किया है अफराद के लिए, बिल हमले शह सनाई ये दलालत कर किस पर, मिसदाक पर। और अगर हम अनिस्बतिया को बिल हमले अवली देखें तो खुद अनिस्बतिया नस्बत नहीं है, तरफ नस्बत है, अनिस्बतिया का मिसदाक नस्बत है, नस्बत इब्तदाइया मिसदाक मसलन मिनल बसरा मिनल कूफा मिनल नजब मिनल ईरान, ये मिसदाक ये नस्बत इब्तदाइया है, खुद अनिस्बतिया बिल हमले अवली जाती तरफ नस्बत है, क्यों अनिस्बत मुब्तदा इब्तदाइया खबर, अगर बिल हमले लवली दाती देखें जी तो ये नस्बत नहीं है, ये तरफ है, तरफ है नस्बत, तरफ है नस्बत है, वो मुब्तदा ये खबर मौजू मामूल, ये तरफ है नस्बत है, तरफ है नस्बत, अनिस्बत इब्तदाइया दलालत करती है बिल हमले शै सनाई किस पर, अफराद और मुसाद ना बिल हमले अवली ये कहना चाहते हैं कि हकीकत में वादे ने मकाम वाद में तसव्वुर किया नस्बत इब्तिदाइया का और अफराद के लिए वस किया है, क्यों, क्योंकि हमने पहले कहा था, हमने ये कहा था कि हम आम के दिमन में अफराद का तसव्वुर कर सकते हैं, तसव्वुर इजमाली होगा तफसीली नहीं होगा, लेकिन खास के दिमन में आम का तसव्वुर नहीं कर सकते, और ये वही है कि हम आम और उनवान के दिमन में अफराद का तसव्वुर कोई माना नहीं है, वो कदाल कौल अव्वल कौल अव्वल भी बातिल हो गया है, अलकायल कौल अव्वल का कहने वाला ये था कि नल मान अल अरफी वल इस्मी मुत्तहिदान बिज़ात, दोनों मुत्तहिदात हैं मुख्तलिफान बिल लिहाज व बिल इस्तेमाल, इस्तेमाल और लिहाज के लिहाज से मुख्तलिफ हैं, वयुरद्दु हादल कौल अयदन ये कौल भी मर्दूद है, अन्नहु लौ सहा इत्तिहाद अल मानैन अगर दो माना का इत्तिहाद सही है लजादा इस्तेमाल कुल्लिन मिन अल हर्फ वल इस्म फिल मौज़िल आखर, तो जायज़ होना चाहिए हर एक का इस्तेमाल हर्फ और इस्म का दूसरे की जगह पर, इस्म को हर्फ की जगह पर और हर्फ को मानो बिलबदात, हालांकि बिलबदात आप जानते हैं कि ये सही नहीं है, ताला ना बिल मुजाद अता मुजादन भी सही नहीं है, क्या आप इसम को हर्फ की जगह पर और हर्फ को इसम की जगह पर, फी को दरफियत की जगह पर और दरफियत को फी की जगह पर, भला ये सही हो बदलो कौल ना सही नहीं, हमारे इस कौल के बदले में ज़ैदुल फिद्दार के बदले में कहना ज़ैदुन अज़रफियतुद्दार ये कहना सही नहीं, सही नहीं है ज़ैदुन फिद्दार के कौल के बदले अन युकाल कहा जाए ज़ैदुन अज़रफियतुद्दार जी, तो कदीबन आदल इराद बादल आकर इस इश्काल से जवाब दिया कहे बिन इन्नमा ला यसीउ आदमा फी मौज़िल आखर, ये जो सही नहीं है एक को दूसरे की जगह पर इस्तेमाल करना इस्म को हर्फ की जगह पर और हर्फ को इस्म की जगह पर, क्यों ये सही क्यों नहीं है, हम जवाब देते हैं और वो इस वजह से नहीं लेना वादे वादिख, ये वादे नहीं है वाज़िह नहीं मतलब वाज़ वाज़ सही है ना एंड वाज़ करने वाला वादे जो वाज़ करने वाला है इस तरह का शर्त लगाई है अल्लाह इस्तेमाल लफ्ज़ दरफिया इल्ला इंदर लिहाज माना मुस्तकिल, इस्तेमाल न कीजिए लफ्ज़ दरफियत को मगर जब लिहाज किया जाए उसके माना है मुस्तकिल वला युस्तामल लफ्ज़ फी और इस्तेमाल ना कीजिए लफ्ज़ फी को इल्ला इंदर लिहाज मानो गैर मुस्तकिल व आलतन लगाई क्योंकि उसने शर्त लगाई है इस्तेमाल के वक्त कि जब लफ्ज़ दरफियत को इस्तेमाल किया जाए तो माना मुस्तकिल और जब लफ्ज़ फी को इस्तेमाल किया जाए तो माना है
गैर मुस्तकिल का लिहाज की जाए और आलतल्ले गैर ही का लिहाज की जाए तो फिर फी को इस्तेमाल किया जाए, क्योंकि इस्तेमाल में उसने शर्त लगाई है, लेकिन इस वजह से ये इस्तेमाल दुरुस्त नहीं। बात एक है, इस्तेमाल में आकर उसने शर्त लगाई, फिर अर्ज करो लेनल वादे, जो वादे बात करने वाला है इस तरह था, उसने शर्त लगाई कि इस्तेमाल ना किया जाए लफ्ज़ दरबियत को, मगर जब लिहाज किया जाए उसके माने मुस्तकिल का वला यस्तअमल लफ्ज़ फी, और इस्तेमाल ना किया जाए लफ्ज़ फी को इंदा इल्ला इंदा लिहाज मानो गैर मुस्तकिल व आला तन ले है वलकिन्नहु जवाबुन, लेकिन ये जवाब गैर सही है, लेनु ला दलीलुन अला वजूब इत्तबा मा यश्तरतुहुल वादिअ, वादे जिसकी शर्त लगाता है उसकी इत्तबा वाजिब, वादे वाद करने वाला अगर शर्तें लगाता है उसकी शर्त की इत्तबा जरूरी नहीं। इदा लम यकुन इश्तिरात हु यूजिबु एतबार खुसूसियत फिल लफ्ज़ वल माना, जब उसकी शर्त सबब न बने लफ्ज़ और माना में खुसूसियत, हाँ एक मर तो उसकी शर्त लफ्ज़ और माना में कोई खुसूसियत पैदा कर रही है कि अगर उसकी शर्त का लिहाज न किया जाए लफ्ज़ और माना में खराबी पैदा होती है, लेकिन एक मरतबा उसकी शर्त कोई लफ्ज़ और माना में खुसूसियत पैदा नहीं कर रही है तो फिर उसकी शर्त की इत्तबा जरूरी नहीं, चाहे हम करें चाहे हम वादे का काम बस करना है, इस लफ्ज़ को मैंने इस माना के लिए बस किया, इस लफ्ज़ को इस माना के लिए बस ना, ये कि इस्तेमाल में आकर शर्तें लगाना है कि उसको इसके लिए इस्तेमाल करो, इसको इसके लिए इस्तेमाल करो। वा अला तकदीर अन यकून अलवादे, अगर हम फर्ज भी कर लें कि वादे ऐसा मिम्मन ताजिब तो जिसकी इताअत वाजिब है और उसकी शर्त की मुखालफत मूजिब इसयान है, फ मुखालफत तूजिब इसयान, तो फिर उसकी शर्त की मुखालफत फकत सबब बने किसका, इसयान का और गुनहगार होने का। ला गलतुल कलाम, न ये कि कलाम ही गलत हो गया, और यहाँ पर कलाम गलत होती है, अगर ज़ैदुन फिद दार की जगह वन ज़ैदुन अदर की है तो दार आप कहते हैं कलाम गलत है, लिहाजा फी की जगह पर अदर फी का इस्तेमाल नहीं कर सकते, ठीक है नहीं जी। ज़ियादत तो इज़ा है इज़ कद अरफ़्ता, आप जान चुके हैं मौजूदात मिन हमारी कुल मुस्तकिल फिल वजूद, मौजूदात कुछ ऐसे हैं जो मुस्तकिल फिल वजूद हैं, कुमा यकून मिन हार राबितन बैन मौजूद हैं, और इनमें से कुछ ऐसे हैं जो राबित हैं दो मौजूदात मुस्तकिल फाल, तो तू जान नकुल्ला कलाम मरकब कलमतैन व अक्सर, हर कलाम मरकब होती है दो कलमों से या अक्सर से, इदा उल्खियत कलिमात हु, जब उस कलाम के कलमात को इल्का किया जाए बगैर इर्तिबात के बैन उमा, और उनके दरमियान कोई रब्त ना दिया जाए बगैर इर्तिबात के, उस कलाम के कलमात को इल्का किया जाए बोला जाए, कलमतुन हर कलमा मुस्तकिल है उन कलिमात में से, फी नफ्सिहा ला इर्तिबातुन ला बिल उखरा, उसका दूसरे के साथ कोई रब्त नहीं, मसलन हम कहते हैं ज़ैद दार, ठीक है नहीं, या कतबा अल कलम आना कतबा अल कलम, तो इनका आपस में कोई रब्त नहीं है। वह इन्नमल्लज़ी यर्बुतु बैनल मुफ़रदात, वो चीज जो रब्त का फायदा देती है मुफ़रदात के दरमियान, वो युअल्लिफ़ु कलामन वाहिदन, और वो चीज जो इनको मुरक्कब करती है मुफ़रदात को एक कलाम की शक्ल में, वल हर्फ, या वो हर्फ है जो एक कलाम के तौर पर इनको लेकर आती है, और एदर हयातिल खासा या हयात खासा, हयात फिल माज़ी की आयत, फिल मुज़ारे की आयत, इसमें फ़ाइल की आयत, कायम था इज़ा कुलता, जब तू ये कहते हैं आना खाताबा कलम, ला यकूनु बैन हाज़िल कलमात रब्तुन, इन कलमात के दरमियान कोई रब्त नहीं, इन्नमा या मुफ़रदातुन सिर्फ़ा मनसूरा, ये फकत मुफ़रदात हैं सिर्फ़ फकत मनसूरा पर अकंदा जी, एक दूसरे के साथ जिनको कोई रब्त अलहदा अलहदा मनसूरा अलहदा अलहदा कलमात मुफ़रद हैं। अम्मा इज़ा कुलत ख़ताबतु बिल कलम, जब तो कहते हैं ख़ताबतु बिल कलम, कान कलामन वाहिदा, अब एक कलाम हो जाएगी मुर्तबितन बादुहु मा बादे, बाद के साथ मरबूत हो जाएंगे, मुफ़हिमन लिल्मान अल-मक़सूद मिन्हु, अब ये माने मकसूद को समझा रहे हैं। तो मा हासिल हादल इर्तिबात वल वाहदतुल कलामिया, ये इर्तिबात और ये वाहदत कलामिया हासिल नहीं हुई है इल्ला बिफ़ज़्ल आयत अल-मक़सूसा, आयत मकसूसा के फजल से, वो जो किताब तो की आयत है वह हरफुल बा व अल, और हरफ बा और अल की मदद से अल कलम लिखा है बिल कलम लिखा है। वह अलैहिस्सलाम अन अल-हुरूफ का सही है कहा जाए कि हुरूफ या रवाबतुल मुफ़रदात मुस्तक़िल्ला, ये मुफ़रदात मुस्तक़िल्ला के राबते का फायदा देते हैं और मुअल्लिफ़ करते हैं एक कलाम को
والموحدہ للمفردات مفردات المختلفہ وحدت دیتے ہیں مفردات مختلفہ شان و شان نسب ان کی شان بھی نسبت کی شان ہے جو نسبت ہے بین المعانی المختلفہ والرابطہ بین المفاہیم الغیر المربوطہ اور یہ ان کی شان ہوئی رابطہ والی شان ہے جو رابطہ ہے ان مفاہیم کے درمیان جو آپس میں غیر مربوط ہیں وہ رابطے کی جو شان ہے نا ان کی بھی وہی شان فکما ان نسبہ رابطہ جس طرح نسبت رابطہ ہے بین المعانی معنی کے درمیان وہ مؤلفت بینہا اور ان معنی کو آپس میں مرکب کرتی ہے فکذلک الحرف اس طرح حرف کی دلالت کرتا ہے علیہا رابطہ بین الالفاظ وہ بھی رابطہ الفاظ کے درمیان اور مؤلف ہے ان الفاظ کے درمیان وَإِلَى هَذَا أَشَارَ سید الاولیاء امیر المومنین علیہ الصلوۃ والسلام نے اشارہ کیا بقول معروف اپنے مشہور قول کے ساتھ جو کلمات کی تقسیم میں حضرت نے ارشاد فرمایا ہے الاسم بعد المسمی اسم وہ جو خبر دیتا ہے مسمی کے بارے میں فعل وہ ہے جو خبر دیتا ہے حرکت مسمی کے بارے میں اور حرف ما اوجد معنی فی غیر جس کا معنی غیر میں پایا جاتا ہے فاشارہ اشارہ کی حضرت نے اس قول کے ساتھ الا ان المعنی الاسمیہ معنی مستقلہ ہیں اور معنی حرفیہ غیر مستقلہ فی نفس لکھا ہے وانما یتحدث الربط یہ ربط ایجاد کرتے ہیں مفردات کے درمیان ولم نجد فی تاریخ القوم للحرف اور ہم نے قوم کی جو قوم نے تعریفیں کی ہیں حرف کی اس میں ہم نے نہیں پایا تعریفا جامعا ایک تعریف جامع صحیح مثل هذا التعریف جو حضرت نے تعریف الوضع الحروف عام والموضوع خاص یہ مطلب تو بیان ہو گیا ہے ترجمہ کال کر